नमस्कार, सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको मिल सके हमारे नए वीडियो सबसे पहले। नमस्कार, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अपना भारत और मैं विवेक कुमार आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात कर लेंगे एक ऐसे खबर की जिससे बेरोजगारों में खुशी का माहौल बना हुआ है। दोस्तों, ये खुशखबरी आई है रेलवे विभाग की ओर से। जी हां दोस्तों, इसकी पूरी जानकारी आपको मिले इसके लिए आपको रिक्वेस्ट करेंगे कि अंत तक वीडियो जरूर देखिएगा। दोस्तों, आप बीच में पॉज वगैरह मत करिएगा ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन सही से रूप में नहीं मिल पाएगी। दोस्तों, हम इसमें आपको पूरी प्रूफ के साथ दिखाएंगे कहाँ पे क्या नोटिफिकेशन है, सब कुछ। इससे पहले मैं आपसे करूंगा एक छोटी सी रिक्वेस्ट। यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या आप नए हैं इस चैनल पे, तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर ले ताकि आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। तो आइए बात कर लेते हैं इसकी पूरी तफसील से। दोस्तों 2014 में चुनी गई मोदी सरकार के सत्ता में आने के बाद से अब तक रेलवे में कोई भी बड़ी रिक्रूटमेंट सीधे तौर पर नहीं निकाली गई थी, परंतु 2018 उन बेरोजगारों के लिए वरदान साबित हुआ है और रेलवे डिपार्टमेंट की ओर से टेक्नीशियन पद के लिए और असिस्टेंट लोको पायलट पद के लिए 26,502 सीटें निकाली गई थी, जिसमें करोड़ों यानी बेरोजगारों ने अप्लाई करा था। लेकिन यहाँ पर आज एक बड़ी खुशखबरी ये निकल के आई है कि रेलवे मिनिस्टर पीयूष गोयल ने खुद ट्वीट करके और खुद मीडिया को ये बताया है कि अब केवल 26,502 लोगों को यानी कि चुना नहीं जाएगा, नौकरी नहीं दी जाएगी, बल्कि इसे 2 गुना से भी ज़्यादा यानी 60,000, सीधे तौर पे 60,000 बेरोजगारों को नौकरी दिया जाएगा। दोस्तों, अब मैं पीयूष गोयल जी के उस ट्वीट पर आपको लेके चलता हूं जिससे कि ये ऑफिशियली डिक्लेयर्ड हुआ कि 26,502 की जगह पर 60,000 नियुक्तियां की जाएंगी। दोस्तों, ये जो खबर है उन बेरोजगारों में एक संजीवनी की तरह उभर कर आई है जिनके मन में थोड़ी हताशा थी कि इतने सारे एप्लीकेशन में केवल 26,502 लोगों को ही नौकरी मिल पाएगी। तो उनके लिए ये एक अच्छी खुशखबरी रही कि अब उनमें भी ये प्रोत्साहन बढ़ा है, उनमें भी ये साहस बढ़ा है, उनमें भी ये जोश बढ़ा है कि अब वो भी इस 60,000 पदों की संख्या में उनका नाम आ सकता है। दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं कि सरकार ने सहायक लोको पायलट व तकनीशियन पदों के लिए 26,502 की बजाय सीधे सीधे 60,000 भर्तियां करने जा रही है। तो ये पीयूष गोयल जी का ट्वीट है। दोस्तों, जैसा कि यहाँ पर आपको ये फोटो भी दिख रहा होगा, नरेंद्र मोदी जी का फोटो है। उसके अलावा यहाँ पर पीयूष गोयल जी का रिट्वीट भी है। ये पूरा का पूरा आपको हम एविडेंस दिखा रहे हैं कि ये पीयूष गोयल जी ने इसे ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया है। तो लोगों में ये एक अच्छी खबर उभर करके आई है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावे हम और भी बात कर लेंगे कि जैसा कि आपका जो रेलवे की वेबसाइट है उस पे क्या दी गई है। क्या ये जो पीयूष गोयल जी का ट्वीट है केवल ट्वीट भर है या फिर सही मायनों में ये अप्लाई होने जा रही है। दोस्तों, अब मैं आपको लेकर चलूँगा आरआरबी के उस वेबसाइट पे जहाँ से आपको पूरे डिटेल की कंफर्मेशन हो जाएगी जो पीयूष गोयल जी ने वहाँ ट्वीट किया था। यहाँ मैंने rrbpatna.gov.in ओपन करा है। आप जहाँ से भी आपने अप्लाई किया है वहाँ का आप जॉन सर्किल सेलेक्ट करके ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे मेरा ये पेज खुल चुका है। दोस्तों, यहाँ पे जो सेकंड नंबर 1 अगस्त 2018 का नोटिस ऑन इन्हांसमेंट ऑफ वैकेंसीज दिख रही है, यही अपडेट है वो। तो आप यहाँ पे ओपन करेंगे इसे और डाउनलोड आपका प्रोसेस चालू होगा। डाउनलोड पीडीएफ जब खुलेगा आपका यहाँ पर, तो आप यहाँ पर देख पाइएगा सेम चीज़ है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का लोगो भी है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज का लोगो भी है और रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ये आपको दिख ही रही है। दोस्तों, तो पीयूष गोयल जी ने जो ट्वीट में आपको मेंशन किया था वो यहाँ आपको सेकंड पैरा में मिल जा रहा है। These 26,502 vacancies are likely to be increased to about 60,000 vacancies। यहाँ पर आपको नीचे देख लीजिए चेयरपर्सन ऑफ रेलवेज रिक्रूटमेंट बोर्ड और डेट दिया हुआ है 1/8/2018। दोस्तों, तो ये है आपका इंफॉर्मेशन। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही दोस्तों।
हमारा जो तरीका रहा है आपको पेश करने का प्रूफ के साथ, यदि आपको पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर बनता है दोस्तों। और दोस्तों व्हाट्सएप फेसबुक के जरिए अपने मित्रों को ये ज़रूर शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर ले, ताकि अगली वीडियो जैसे ही हम डालते हैं आपको पहले सूचना मिल जाए दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।